मेरा भाई अच्छा तब दसो ये तेरा पीछे ड्रम है ना। खोल दो खोल दो। खुल गया। उल्टा सा हो तो उल्टा उल्टा हो गया। क्लास भी खोल के लाए हो तो नहीं, पतली वाली वायर क्लिप लेके आनी पड़ेगी। ये कोई स्क्रू नहीं है। सिर्फ उसमें TFT में दे देता हूँ।
इसकी रेंज कितनी थी भाई? अच्छा की रेंज कितनी थी इसकी? हम मुझे दिखाते कितनी है? 105 बैटरी का छोटा ही है ना। ओला में क्या है, अब सही देती है। ओला है मैं उस दिन ले गया था परसों रात में 100% करके ब्लैक वाली कल भी पूरा दिन सीधी आना जाना और अभी आ भी गया तो भी बस 30-40% कौन सी पिंक वाली? ब्लैक वाली शुरू में ये भी नहीं देती थी, जब मतलब चल गई ना 8-10 हज़ार उसके बाद आने लग पड़ी इसके एवरेज पहले कम चलती थी अब ज़्यादा चलने लग पड़ी। ये ले खुला ही पड़ा है, खुला ही पड़ा है। खुला पड़ा है कि वैसी रबड़ वॉशर? रबड़ है वो, सिर्फ वॉशर लो फिर कुछ नहीं। पकड़ाई जा रही है। वो तो कहीं से ही नहीं है।
दिन पूरे होने वाले होंगे इसके बेचारी के, हमारी वाली के। टेप दे दे, टेप, फोटो खींच इसकी, देखिए बिजली वाली टेप होगी, फोटो खींच, वहीं पे अच्छा वाला ड्रॉर। फोटो खींच, फोटो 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 खींच। वो देख भाई तेरे पाँव के पास आ रहा है। पीछे ना हाँ गाड़ियाँ लगा के जाम में मारो। बीमारी है वो। तो नीले को भी तो है ये। अगर बैठे रहते ना गाड़ियाँ गुड़ियाँ लगा के स्कॉर्पियो था। भाई वो वॉशिंग वाला है, वो मैं देखा है भाई किसी की गाड़ी में होता नहीं, अपने यार जो ये जो स्कॉर्पियो था तो यही देखते हैं वही होता है वो, और कोई गाड़ी नहीं होता भाई। मन खुशी रहती है अपनी अपनी गाड़ी जो कि खुश रहती है। बराबर खत्म होने वाला है 10% बैटरी की, बैटरी फ्लेवर तो खत्म होने वाला है, ज़्यादा नहीं चला, बस देखने में था बस। इसमें अलग से एक बार एल्यूमिनियम का देना पड़ेगा ना।
चेक की पहले अलग से एल्बम देखो हो गया अरे हो दियो गया। 10 की चाबी, हाँ 10 की चाबी। जैसे कभी भाई ये नहीं ये रियल निकालना पड़ेगा ना चेक से। 5 है 4 है। न्यू है क्या अच्छी हुई है बैटरी हटाइए। बारह तेरह भी चलता है। भाई जाने भी लूंगा धन्यवाद।